amount of heat energy released, okay, when any substance is burning in the presence of oxygen, that is known as enthalpy of combustion. Ye dekhna. It is defined as the enthalpy change per mole, wo to standard condition mein ho hi gaya, when it undergoes combustion. ठीक है एंड एवरीथिंग अगर स्टैंडर्ड स्टेट्स में होगा तो उसे व्हाट विल बी कॉल वी विल कॉल इट स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन. सो यहाँ पे C4H10 इफ यू रिमेंबर व्हेन यू डिड इट इन क्लास 10 इट वाज नोन एज ब्यूटेन. इट वाज नोन एज व्हाट? ब्यूटेन. ठीक है ओके गाइज लेट इट बी अ डायलॉग क्लास रादर देन अ मोनोलॉग क्लास. And you're getting bored on the other side of the screen. Okay, so this is butane. Butane is burning in the presence of oxygen to give us carbon dioxide and water. To give us what? Carbon dioxide and water. Now if we go to the next reaction that they have given, so next reaction mein, it is C6H12O6. C6H12O6, guys, what is it? Glucose. Exactly. It is what? Glucose. Okay. So glucose ke burning mein, combustion mein, what is the amount of energy released or absorbed? Glucose. Is it? Okay. Pehla question. Released hai, absorbed hai? Emitted. Emitted hai. Why is it emitted? Sir, because it has negative sign. It has a negative sign. ठीक है? So the amount of energy released is 2802 kilojoules per mole. ठीक है अब ये प्रॉब्लम है मैं नहीं दिखा रहा आप लोगों को सिर्फ यहां तक दिखा रहा हूं कंबस्शन. अच्छा आई हैव टू शेयर माई होल स्क्रीन सो आई एम कमिंग बैक आई बी शेयरिंग माई होल स्क्रीन विथ योर. सो दिस प्रेजेंटेशन गोज ऑफ बिकॉज आई वुड नीड माई वर्ड डॉक्यूमेंट ऑल्सो विथ योर एंटायर स्क्रीन. Okay. So what is given to us? Combustion of one mole of benzene takes place at 298 Kelvin and 1 atmospheric pressure. So combustion of one mole of benzene. Where is my word document here? Okay. So we are burning one mole of benzene. Word says I am not responding. I don't want to do any numericals today. Abhi aa jayega. Let's count to. Okay, aa gaya. Theek hai. Benzene ka formula kaun batayega? C6H6. Okay. So it is a C6H6. Where is the eraser? Okay, here. What document? Why are you having such a lot of trouble? Okay, ठीक है. So now we have a C6H6. Combustion में it will always burn in the presence of what? Oxygen. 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 To give us what? CO2. Carbon dioxide and water. ठीक है कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर. ओके तो हमारे पास आ गया H2O. ना वन मोल बोला है तो C6H6 के वैलेंसी में वन ही आएगा. ठीक है डोंट चेंज द स्टोइकियोमेट्री ऑफ C6H6. कार्बन इज 6 यहाँ पे 6 लगा दिया. हाइड्रोजन इज 6 यहाँ पे 3 लगा दिया. How many oxygens are there now? 15. So we will write this as 15 upon 2. 15 upon 2. So the first thing that you need to do is write the reaction correctly according to whatever is given in the question. So the reaction was not given in the question. We have written the reaction. Okay. Are produced and 3, 2, 6, 7 kilojoules of heat is liberated.
सो माई एनर्जी वुड बी माइनस 3 2 कितना था 3 2 6 7 राइट यस सर ओके किलो जूल्स पर मोल ओके नाउ वी कम टू द लैटर पार्ट कैलकुलेट द स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ बेंजीन इसको आई एम यूजिंग अ व्हाइट पेन टू राइट हमें ढूंढना क्या है ओके सो व्हाइट पेन टू राइट हमें ढूंढना क्या है जिसको मैं यहां पे लिख रहा हूं टू फाइंड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ बेंजीन इट विल रिएक्ट कार्बन विल रिएक्ट विथ हाइड्रोजन टू गिव अस C6H6 ओके नाउ अगेन C6H6 हमारा वन मोल ही रहेगा तो यहां पे बैलेंस करने के लिए 6 and 3 सी ये आंसर हमें ढूंढना है दिस इज द आंसर दैट वी हैव टू फाइंड सो अगेन रिमाइंडर द रिएक्शन वॉज नॉट गिवन टू अस वी विल हैव टू राइट द रिएक्शन ओके नाउ देन द क्वेश्चन सेज स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन C+O2 gives us CO2 and it is a 393.5 kilojoules per mole negative mein. And then they talk about enthalpy of formation of water. Water ka enthalpy of formation H2O. So yahan pe half O2 aa jayega. Okay. One mole of water hai is minus 285.83 kilojoules per mole. 285. Haan ji beta. So can you go over this question once again? Sir, it's talking हाँ यस बेटा बोलो एक एक करके बोलो ओके हर्षित वंस एन एक्सप्लेनेशन वंस मोर ओके देन यस बेटा सर इसमें जैसे पहले करा था जैसे हमने लास्ट क्लास में लास्ट क्वेश्चन करा था वैसे करना है एग्जैक्टली लेकिन अभी मैं बता रहा हूँ क्या क्या करना है तो अभी एक ही बार मत छेड़ना ठीक है आई टेल यू व्हाट टू डू सबसे पहले लेट्स कम टू हर्षित हर्षित व्हाट इज रिटन आउट हियर बेटा जो मार्क किया है कंबस्टन ऑफ पूरा पूरा करो ऑफ वन मोल ऑफ बेंजीन ओके इज दिस द रिएक्शन इज दिस रिएक्शन नंबर वन फॉर कंबस्टन ऑफ वन मोल ऑफ बेंजीन आई डोंट थिंक सो सर नो क्यों सो वन मोल का थोड़ा है अच्छा वन मोल मतलब स्टोइकियोमेट्री वन रहेगा ठीक है करेक्ट है ये रिएक्शन यस सर अब सेकंड देखना बेटा हमें क्या दिया है हमें ढूंढना है एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ बेंजीन ठीक है सो इज दिस रिएक्शन फाइंड फॉर एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ बेंजीन यस सर ओके उसके बाद दिया है एंथैल्पीज ऑफ फॉर्मेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड ये देखना रिएक्शन नंबर टू कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन सही है यस सर देन दिया है एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ वाटर जरा चेक करना रिएक्शन नंबर थ्री क्या सही है ये तो हाफ है ना O2 तो बेटा वाटर वाटर देखो वाटर में O2 हाफ है ना तो वाटर में O2 हाफ है तो बैलेंसिंग के लिए हाफ लगा दिया यस सर क्लियर है ये चीज यस सर अब गाइस स्टॉप राइटिंग स्टार्ट कंसंट्रेटिंग ऑन द स्क्रीन हाउ मेनी कार्बन इज रिक्वायर्ड हाउ मेनी कार्बन इज रिक्वायर्ड सिक्स So we will multiply this whole thing. We are going to multiply this whole thing. Are control Z? Acha. We are going to multiply this whole thing by 6. Why are we going to multiply it by 6? Who can explain it to me?
because in the final reaction we need 6 carbon. Exactly. Shabash. ठीक है. Now in the final reaction, how many molecules of hydrogen do we have? 6. 3. So what are we going to do? What are we going to do to the third reaction? Multiply 3. बेटा इवन ये जो एंथैल्पी दिया है ना दैट विल आल्सो बी मल्टीप्लाइड बाय 3. ओके एंड देन ये जो बेंजीन है बेंजीन इज ऑन द विच साइड प्रोडक्ट साइड बट हियर इट इज ऑन विच साइड रिएक्टिंग साइड सो वी आर गोइंग टू रिवर्स दिस रिएक्शन वी आर गोइंग टू रिवर्स दिस रिएक्शन I want all of y'all to do it with me. Okay, guys. I want all of y'all to do it with me. So, abhi register open mat karna. Abhi bas dekhna. Then I'll hide the solution and y'all will do it. Sabse pehla kaam humne equation 1 ko reverse karna hai. So, equation 1 ko jara reverse karte hain. 6CO2 plus 3H2O is giving us C6H6 plus 15/2 O2 और ये जो एनर्जी है वो भी रिवर्स हो जाएगा एवरीवन अंडरस्टूड एवरीवन मींस एवरीवन अपूर्व आर्यन दिव्या हर्षित सिद्धार्थ नवीन निदर्शना प्रथा रौनक समीर शौर्य श्रेया स्नेहा स्नेहा तमन्ना एंड तनिषा एवरीवन क्लियर अब बेटा अब सेकेंड रिएक्शन को 6 से मल्टीप्लाई करना है ठीक है सेकेंड रिएक्शन अरे ये एक सेकेंड ठीक है ये पूरा कट होगा वी डिड नॉट ऐड पांच पेज में आई एम ऑन पेज 5 इसीलिए नहीं लिख रहा था नाउ आई अंडरस्टैंड मेरा वो परेशानी ओके नाउ दिस इज ओके कंट्रोल जी एक और लाइन नीचे ओके कंट्रोल वी ओके नाउ सो लेट्स डू गाइस 6 मल्टीप्लिकेशन बताते जाओ क्या होगा सॉरी 6 कार्बन 6c प्लस 6 o2 6 o2 गिव्स 6 co2 अब बेटा ये जो 393.5 को भी 6 से मल्टीप्लाई करो और चेक करो कि मैं सही लिख रहा हूं कि नहीं एवरीवन माइनस 2361 है यस सर अब आते हैं बेटा थर्ड इक्वेशन में थर्ड इक्वेशन को 3 से मल्टीप्लाई करना है तो करें मल्टीप्लाई 3 से क्या आएगा 3H2 ठीक है 3H2 उसके साथ क्या आएगा 3/2 O2 वेरी गुड 3/2H2 गिव्स अस 3H2O 3O2 एंड देन इट गिव्स अस हां हां कर दिया बेटा कर दिया अब एनर्जी को भी 3 से मल्टीप्लाई करके बताओ कितना हुआ सर 857.49 857.49 अब मेरे यारों जरा इनको करना है ऐड ठीक है ये देखना ये 6 कार्बन डाइऑक्साइड 6 कार्बन डाइऑक्साइड गया फुस हो गया कैंसिल ये 3 वाटर और ये 3 वाटर गया कैंसिल Yes, अब बेटा अब मेरे पास क्या बचा जरा देखते हैं ये जरा करना 6O2 प्लस 3/2O2 कितना हो जाएगा 15/2O2 यानी कि ये 15/2O2 भी गया कैंसिल पुश यस सर आप मुझे बताओ बचा क्या 3H2 और 6C बचा 3H2 बचा प्रोडक्ट साइड में क्या बचा
C6H6 बच्चा, अब इनको भी तो ऐड करना पड़ेगा, सारे एनर्जीज को ऐड करके बताओ कितना आया, ध्यान से करना डेसिमल को ठीक जगह पे लगाना, यहाँ पे डेसिमल यहाँ पे है, सर 0.49 को 0.5 ले सकते हैं? ना ना 49 नहीं लो। ओके सर, सर -48.51 तो 49.9 आ रहा है मेरा, तो 49.51 आएगा सर, 48.51 48.51 यस सर। Okay, let's check ये 48.51, जरा किताब पे आते हैं, किताब का है, ये रहा किताब, कहाँ गया आंसर, ओ बेटा बुक में कितना लंबा किया है, ये देखना -48.51 ठीक है, तो देखा दिस बेटा, सारे न्यूमेरिकल्स जो है ना एंथैल्पी वाले सारे ऐसे होते हैं, तो अब आया समझ में मैंने क्यों कहा था मत लिखना, सबसे पहले हमें जो जो गिवन था उस गिवन के अकॉर्डिंग हमने रिएक्शंस बना दिए, रिएक्शन 1, रिएक्शन 2, रिएक्शन 3, रिएक्शन 4 बना दिया, उसके बाद से हमने देखा जो मेन रिएक्शन है उसमें कार्बन 6 है, तो 6 से हमने रिएक्शन 2 को मल्टीप्लाई कर दिया, यहां पे हमने देखा हाइड्रोजन 3 है तो रिएक्शन 3 को 3 से मल्टीप्लाई कर दिया, फिर देखा कि हमारा बेंजीन इज इन द प्रोडक्ट साइड, यहां पे रिएक्टेंट साइड में था तो रिवर्स कर दिया और सॉल्व कर लिया। अब आई एम गिविंग यू ऑल 1 मिनट टू सॉल्व इट, अब 1 मिनट आप लोगों की बारी सॉल्व करने की। सर यस बेटा, सर वो ऐड करने में सर पॉजिटिव 48.51 आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, यस सर, सर मेरा पॉजिटिव नहीं आ रहा है, सर करने के बाद आपने साइन चेंज नहीं किया है, 83 क्या चीज बेटा, उल्टा करने के बाद साइन चेंज नहीं किया, साइन चेंज नहीं किया, यस सर, क्या तो है नेगेटिव को पॉजिटिव कर तो दिया, सर एक बार वो 6 O2 का कैसे ऐड हुआ था एक बार वो बता दो, क्या चीज बेटा, 6 O2 + 3/2 O2 कैसे हुआ था, नॉर्मल नॉर्मल बेटा आपका वो कैलकुलेशन 6 + 3/2 ऐसे 7 1 8 6 5 11 8 3 11 3 तो 3-1 आएगा और ये पॉजिटिव में आ रहा है और बुक में क्या दिया है माइनस में, एडिंग द इक्वेशन, ओके ये देखो ये मिस्टेक रहा ना यहाँ पे, दे हैव टेकन माइनस में ही उल्टा ही लिया है इसीलिए, ठीक है आ गया समझ में बुक में कहाँ पे मिस्टेक है, उन्होंने बेंजीन वाले को किया ही नहीं नीचे दोनों को कट दिया था, ठीक है सो हमारा नेगेटिव ही है, हमारा क्या आएगा पॉजिटिव ही आएगा, ठीक है हमारा आंसर, अब सबने एक बार कर लिया बिना देखे हुए, रुको ऊपर वाला दिखाना पड़ेगा, ओके सो एवरीवन जल्दी से 30 सेकेंड, सर आप ये वाला फिर से बता दो कि जब रिएक्शन आ गए उसके बाद से क्या क्या, ना ना मैं नहीं बताऊंगा आप बताओगे, क्योंकि मैंने एक एक बार हर बार क्या बोला था आ गया समझ में, और सबने क्या कहा था, तो मैंने नो कहा था ना, मुझे नहीं सुनाई दिया, किसी को नहीं सुनाई दिया, टाइप किया था एक बार सॉल्व करने की कोशिश करो देखो आता है कि नहीं, रिएक्शन आने रिएक्शन तो आ गई उसके बाद जो किया आपने, मतलब वो C6H6 बनाने के बाद बेटा टू फाइंड क्या है, टू फाइंड क्या है, कितने मॉलिक्यूल्स ऑफ कार्बन चाहिए,
How many molecules of carbon is required? Six. हाँ six. तो ऊपर कितना कितना molecule of carbon था जो हमारे पास था? One. तो उसको six से multiply कर दिया. उसको किससे okay. multiply कर दिया? Six से. और hydrogen हमें answer में कितना चाहिए था hydrogen? Three. CH2. आ गया. तो हमें हमारे पास कितना था? ओके सर. आ गया ना? ठीक है. ओके. एवरीवन डन डन हो जाएगा तो मुझे बता देना. लेट मी कम टू द स्क्रीन इटसेल्फ सो दैट आई कैन सी योर. As soon as it is done, everybody please do let me know that it is done. Huh? Okay, Aditya is done, Tanisha is done, Pritha is done. Okay, done. So let's go to the next question. Now, enthalpy of atomization का मतलब क्या होता है? Let me explain it to you पहले. बेटा सिद्धक आया नहीं आया? सिद्धक आ गया. आ गया ना? शाबाश. आ गया सर. ये ऊपर क्यों? अच्छा ऊपर खाली. मैं ऊपर ही यूज करूंगा. Okay, now guys. Now the next topic is enthalpy of एटमाइजेशन. ठीक है. अब डेफिनेशन के अकॉर्डिंग तो एटम बनाना में जो एनर्जी यूज होगा द चेंज होगा दैट इज नोन एज एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन एंड इट इज रिटन एज यहां पे ऐसे ए एच. ठीक है. लेकिन होता क्या है? मान लो हाइड्रोजन लेट्स से वाटर है. ठीक है. वाटर लिक्विड के फॉर्म में है. एटमाइज करने के लिए सबसे पहले वाटर को हमें गैशियस फॉर्म में लाना पड़ेगा. गैशियस फॉर्म में आएगा उसके बाद से फर्दर हीट करेंगे तो हमारा इट इज गोइंग टू ब्रेक इन द फॉर्म ऑफ एटम. अगर हमारा नॉर्मल नॉर्मल हमारे पास सिर्फ क्या है? हमारे पास मान लो Fe मेटल है. अगर Fe मेटल है तो वो Fe सॉलिड में है तो उसे हम जैसे ही गैशियस फॉर्म में कर देंगे इट ऑटोमेटिकली कम्स इन द एटमिक फॉर्म. अगर हमारे पास हाइड्रोजन गैस है तो इट इज ऑलरेडी इन द फॉर्म ऑफ अ गैस सो व्हेन यू विल हीट इट फर्दर इट विल गिव यू एटम्स ऑफ हाइड्रोजन. सो अब इसमें जो एंथैल्पी चेंज हो रहा है दैट इज नोन एज एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन. दैट इज नोन एज व्हाट? एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन. सो नाउ वी कम हियर. So you can see out here the first reaction out here. Hydrogen gas को atoms of hydrogen में बना दिया. अब hydrogen gas के बीच में there was bond. Hydrogen gas के बीच में there was bond. Bond break करने के लिए हमें क्या चाहिए? We require energy. We require energy to break the bond. So that is why the positive sign is there. That is why the which sign is there, guys? पॉजिटिव. ठीक है. अब ये देखो यहां पे हमारा मीथेन है. मीथेन में एक कार्बन का एटम है, चार हाइड्रोजन के एटम है. तो ये हो गया इसका एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन इज 1665 किलो जूल पर मोल. सोडियम सॉलिड था, मेटल है, उसको डायरेक्टली जब आपने गैशियस फॉर्म में बना दिया तो वो ऑलरेडी एटमिक फॉर्म में आ जाएगा and its enthalpy of atomization is 108.4 kilojoules per mole. ठीक है. So we come to the next one, a bond enthalpy. ठीक है. Bond enthalpy कौन बताएगा? Who wants to take the what do you call? Who wants to name what is bond enthalpy? Sir, energy required to break bonds. One mole of bond. ठीक है. तो वन मोल ऑफ बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए जो एनर्जी चाहिए दैट इज नोन एज एंथैल्पी. बॉन्ड एंथैल्पी
तो ये तो एक एक बॉन्ड तोड़ने का एनर्जी होगा. मीन जो होता है, मीन क्या होता है, हम सारे बॉन्ड्स को एनर्जी को ऐड करके नंबर ऑफ बॉन्ड्स से उससे डिवाइड कर देते हैं. अब जैसे ये हमारा डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल है. सो सिर्फ जब बॉन्ड ब्रेक होता है या जब बॉन्ड फॉर्म होता है तब भी? जब बॉन्ड फॉर्म होगा तो एंथैल्पी चेंज विल बी नेगेटिव. जब बॉन्ड ब्रेक होगा ना, हाँ क्या जी बेटा, एनर्जी लॉस होगा जब बॉन्ड फॉर्म होंगे? नहीं बेटा, जब बॉन्ड, हाँ एनर्जी रिलीज होगा, दैट इज व्हाई इट विल बी नेगेटिव. और जब बॉन्ड ब्रेक करोगे तो एनर्जी देना पड़ेगा. आई विल एक्सप्लेन इट टू यू दिस वे. हर्षित एंड आर्यन आर वेरी गुड फ्रेंड्स. दे हैव अ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बिटवीन देम, बट अपूर्व को इनकी फ्रेंडशिप नहीं पसंद है. तो अपूर्व को एनर्जी लगाना पड़ेगा या नहीं टू ब्रेक द बॉन्ड बिटवीन हर्षित एंड आदित्य? लगेगा. तो एनर्जी अब्सॉर्ब हुआ. एनर्जी अब्सॉर्ब होता है तो एंथैल्पी हमारा हमेशा क्या होता है? पॉजिटिव. पॉजिटिव, ठीक है. लेकिन जब बॉन्ड फॉर्म होगा, मैं यहाँ पे लिख देता हूं क्योंकि ये मुझे ना क्लास 12 में भी बच्चों को बार बार बोलना पड़ता है. बॉन्ड ब्रेक करेंगे सो इट इज एन एंडोथर्मिक प्रोसेस एंड द एंथैल्पी चेंज विल बी पॉजिटिव. बॉन्ड फॉर्म जब होगा, व्हेन द बॉन्ड इज बीइंग फॉर्म, देन इट इज अ व्हाट, एन एक्सोथर्मिक प्रोसेस एंड द एंथैल्पी विल बी नेगेटिव. ठीक है, ये क्लियर सबको? यस सर. ना अब बेटा यहां पे अनदर डायएटॉमिक मॉलिक्यूल क्लोरीन गैस है, विल ब्रेक टू गिव अस टू एटम्स ऑफ क्लोरीन. तो हमारा बॉन्ड एंथैल्पी हो गया 242 किलो जूल पर मोल. अब ये जो पॉजिटिव में है तो इसका मतलब बॉन्ड ब्रेक हुआ है या बॉन्ड फॉर्म हुआ है? ब्रेक. एग्जैक्टली. लेकिन अगर मैं उल्टा लिख के देता आपको, 2Cl gives you Cl2, तो क्या होता? ठीक है. अब O2 is breaking to give us two atoms of oxygen, 428 किलो जूल्स पर मोल. इससे आपको क्या पता चलता है किसका बॉन्ड स्ट्रॉन्ग है, क्लोरीन के मॉलिक्यूल में या ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल में? ऑक्सीजन. अब कौन बता सकता है कि ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल में इतना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड क्यों है? डबल बॉन्ड है. शाबाश, डबल बॉन्ड है. दो बॉन्ड को तोड़ना पड़ेगा, इसीलिए एनर्जी क्या है, ज्यादा. अब देखना बेटा, इसमें अगर मीथेन में देखोगे तो मीथेन में कार्बन एंड हाइड्रोजन के कितने बॉन्ड्स हैं? फोर सिंगल बॉन्ड्स. So there are 4CH bonds. There are how many bonds? 4CH bonds. So agar maine pura ka pura atomize kiya, so it is 1665 kilojoules per mole. Lekin ek ek bond ko alag alag se break karunga, so then it is going to differ. Jab maine sirf pehla wala hydrogen break kiya, so it is 427 kilojoules per mole. सेकेंड वाला हाइड्रोजन ब्रेक किया तो 439 किलो जूल्स पर मोल. थर्ड वाला हाइड्रोजन किया तो 452 एंड फोर्थ वाला हाइड्रोजन किया तो 347. चारों को ऐड करोगे तो क्या आएगा? 1665. मीन का मतलब आपने लास्ट ईयर स्टेटिस्टिक्स चैप्टर में किया था. व्हाट वाज द मीनिंग ऑफ मीन? टोटल नंबर ऑफ एवरेज. ठीक है, एग्जैक्टली. तो अगर मुझे ऑन एन एवरेज एक सी एच बॉन्ड का निकालना है तो मैं क्या कर दूंगा, 1665 को 4 से डिवाइड कर दूंगा. 1665 को किससे डिवाइड कर दूंगा? 4 से. ठीक है, तो ये देखो 4 से डिवाइड कर दिया तो एवरेज एक सी एच बॉन्ड का एवरेज है 416.
लेकिन इंडिविजुअली देखोगे तो अलग है। पहले वाले केस में 427 है, फिर 439 है, फिर 452 है, फिर 347 है। लेकिन अगर मैं मीन निकालूं तो वी विल गिव द मीन एज अप्रोक्सीमेटली 416 किलो जूल्स पर मोल। सो ये ठीक है। हाँ जी बेटा, अरे लास्ट वाले बॉन्ड को तोड़ने में इतनी कम एनर्जी क्यों लगी? बिकॉज बेटा अब एक कार्बन है, एक हाइड्रोजन है, कार्बन के पास तीन फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो गए। तो ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है इस बॉन्ड पेयर के साथ क्या सेटअप करेगा सर? कि मतलब फ्री इलेक्ट्रॉन्स एंड बॉन्ड पेयर, वेस्पर थ्योरी सर, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। हाँ, यहाँ पे कौन सा फोर्स सेटअप होगा? रिपल्शन। एग्जैक्टली, रिपल्शन सेटअप होगा तो बॉन्ड क्या हो जाएगा, वीक या स्ट्रॉन्ग? वीक। वीक, इसीलिए आ गया समझ में? यस सर। ना अब आते हैं हमारा नेक्स्ट पे। अब बेटा इस फॉर्मूला को ना बिल्कुल ध्यान से करना, इन्होंने भी डबल स्टार बना कर रखा हुआ है। सब जगह हम प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट करते थे, लेकिन अगर मुझे एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन अकॉर्डिंग टू बॉन्ड एंथैल्पी Sir, you are not audible. Yes, sir. So not visible either. Guys, I just lost my connection. Okay, I'm coming back. I am just coming back. It is coming. I'm just coming back. It does not seem to be working. So this is an issue. Not responding. So Alt Control Delete. Control delete once more. Just give me a second, guys. I hope you all can hear what I'm saying through my phone. Yes, sir.
Okay, yes, thank you, Siddharth, for acknowledging your. Okay. Okay, screen presentation coming. So you are not audible. I am not audible. Am I audible now? Yes, sir, you are audible. Yes. Screen should be order. Okay, yes, I got. Okay, ठीक है. So we are here. Okay, कि हमारा हाँ. What happened? Preparing. Just a second. These guys have. I'll have to. Okay, cancel it. I have to cancel. आप आ जाओ. हाँ, ठीक है. Okay. ठीक है तो ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट क्यों कहा था बेटा. व्हाई डिड आई से दिस फॉर्मूला इज इंपॉर्टेंट सर बिकॉज बाकी में प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट होता है इसमें रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट होता है. एग्जैक्टली और इस पे ना जनरली स्कूल वाले एक न्यूमेरिकल देंगे ही देंगे. ठीक है सो लेट्स लुक एट अ न्यूमेरिकल इफ इट इज देयर लेट्स डू इट नाउ. ये एक बार पंगा देना शुरू करता है ना तो इट कीप्स ऑन हैपनिंग. अब ये भाई साहब क्यों हैंग कर रहे हैं. ओके ठीक है नहीं हैंग कर रहे. ओके अब आप लोग बताओ वन बाय वन बताओ व्हाट इज लैटिस एंथैल्पी. व्हाट वुड बी लैटिस एंथैल्पी. हाउ वुड यू डिफाइन अ लैटिस एंथैल्पी. Can you hear? Yes. Yes, sir. हाँ बताओ बताओ. So, sir, the energy is required to break one mode of lattice. Lattice को break करना. ठीक है. Lattice को break कर. Lattice को lattice किस चीज में form होता है. कैसे compounds में form होता है. Sir, ion. Ionic compound. ठीक है. So one mole NaCl के बीच में जो lattice break होना होता है, that is 788 kilojoules per mole. अब इसमें वो क्या दिखाते हैं. अगेन एक बॉन हेबर साइकिल है. ठीक है लेकिन बॉन हेबर साइकिल का भी जो न्यूमेरिकल है वी कैन इजीली डू इट. ये बॉन हेबर साइकिल हुआ. बॉन हेबर साइकिल में देखना क्या हुआ. हमारा दिस इज द मेन रिएक्टेंट. ठीक है ओके गाइस ये मेन रिएक्टेंट है. हमारा प्रोडक्ट क्या बनना चाहिए. NaCl. So this is going to give us the main value out here. लेकिन actually में every process में क्या हो रहा है. सबसे पहले sodium को atomize करना पड़ रहा है. So this is enthalpy of atomization of sodium. Okay? Now उसके बाद से chlorine जो है ये अब second step. Second क्लोरीन को एटमाइज करना पड़ेगा. अच्छा पहले इन्होंने सोडियम को ही किया. सोडियम को आयोनाइज किया तो यहां पे सोडियम के लिए एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन आया. फिर सोडियम के लिए एंथैल्पी ऑफ आयोनाइजेशन आया. फिर उसके बाद से हमारे पास
ये Cl2 को ब्रेक करना पड़ा, Cl बनाना पड़ा, तो अब आया एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन फॉर क्लोरीन। अब क्लोरीन को भी हम आयोनाइज करेंगे, क्लोरीन को भी आयोनाइज करेंगे, तो एंथैल्पी ऑफ आयोनाइजेशन फॉर क्लोरीन आया। एंड फाइनली जब हम इन सब को ऐड करेंगे तो वी गेट द फाइनल आंसर फॉर द लैटिस। सो लेट्स ऐड, पॉजिटिव वालों को पहले ऐड करते हैं, 108.4 + 495.6, ओके, + 121 किलो जूल्स, एंड देन माइनस में है। तो गाइस सबसे पहले इसे ऐड करके बताओ कितना वैल्यू आया। Anyone with the answer? किसी का भी आंसर आया हो बेटा? 723 पॉजिटिव। 725 25, ठीक है, ओके। अब बेटा ये हमारा नेगेटिव में है, -348.6, तो अब बेटा इसे सब्ट्रैक्ट करके बताओ कितना आंसर आया। ठीक है, अब जरा नीचे चेक करते हैं, हमें जो आंसर दिया था, जो आंसर दिया था कितना है बॉन हेबर साइकिल का आंसर, ये सारा सॉल्व करने के बाद बेटा इनका आया है। अच्छा ये तो एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन कर दिया इन्होंने, एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन पे हम अभी तो पहुंचे ही नहीं है। वेयर इज इट, ये देखो -348.6 आ गया। नहीं हमारा आंसर कितना आया, 376। दे आर गिविंग अस एन आंसर एज 411.2 इज द एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। 4112 कहां पे मिस्टेक हुआ है, 8, 1, 9, 10, 11, 12, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 725 है, लेकिन ये पर मोल है, पर मोल है, हाफ क्लोरीन के लिए है, 121 है हाफ, ओके। हाइड्रोजन के लिए, सोडियम के लिए बिल्कुल सही चल रहा है, हाइड्रोजन के लिए हाफ मोल होगा, सो हाफ के लिए करना पड़ेगा बेटा। ये करो 121 का हाफ करो 60.5। अब यहाँ पे हमारा 60.5 डालते हैं 60 पर, अब ऐड करो कितना हुआ, यहाँ पे 15 आ गया, 1 कैरी ओवर, 8195 14 आ गया, फिर 9, 9, 6, 15, 15 + 1, 16 आ गया, 9, 6, 15 ही आया, 15 आया, एंड 4, 1, 5, 1, 6, तो ये आया 654, देखना यही आया 654.5, 664, ओके 664। अब बेटा इसको जरा सब्ट्रैक्ट करना, अरे 121 into 2 कितना 242, let's add 108.4 495.6
एंड 242 ऐड करना, ये जरा ऐड करना, सर 846 कितना 846 अब 846 में से जरा माइनस करना, 846 में से 348 माइनस करना, सर 497.4 मैच नहीं कर रहा है, कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्लास में देखते हैं कि मैच क्यों नहीं कर रहा है, क्योंकि ये देखो ये हाफ मोल के लिए था, ठीक है, हाफ इन्होंने आगे इन्होंने आगे चार वैल्यूज ऐड करी हुई हैं, हमने सिर्फ तीन ऐड करी हैं, इन्होंने चार को ऐड करी हैं, 121 + 496 फिर भी इनका भी तो नहीं आ रहा बेटा, क्योंकि अकॉर्डिंग टू दैट आल्सो 411.2 क्या है वही तो 411.2 मैं चेक करता, वो लैटिस है, लैटिस का दिया था, डेल्टा एच क्या दिया है, एनए प्लस हाफ, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन दिया है, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन, तो लेट मी चेक, आई चेक दिस आउट, ओके, हेसेस लॉ को इसमें हेसेस लॉ अप्लाई कैसे होगा, वी विल डू इट इन द नेक्स्ट क्लास, ठीक है, वो एक बार ट्रेन ऑफ थॉट एक बार खराब हो जाए ना तो फिर गड़बड़ी हो जाता है, सो विल डू दिस क्वेश्चन अगेन इन द नेक्स्ट क्लास, ठीक है, ओके सर, सो लेट्स कॉल इट अ डे, थैंक यू सर।